हेलो दोस्तों, लकी ऑल टेक में आप सबका स्वागत है। तो एक्चुअली मैं अपना फ़र्स्ट पीसी बिल्ड गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाह रहा था, लेकिन अभी कोई बजट रेडी नहीं किया है। तो अभी जस्ट हम यूट्यूब से सीखते हैं, मतलब अच्छा सा पीसी बिल्ड करना सीखते हैं, जस्ट फॉर प्रैक्टिसिंग द असेंबलिंग ऑफ पीसी। एंड अभी से मैं एक बजट बनाना स्टार्ट कर देता हूँ फॉर आवर न्यू गेमिंग पीसी। एंड सारे कॉन्फ़िगरेशन एंड कंपोनेंट्स भी सिलेक्ट कर लिए हैं वैसे तो। उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना देंगे, ओके। और ये वीडियो सीखने के लिए है, आपके लिए भी और मेरे लिए भी। तो चलिए असेंबल करते हैं। सो गाइज़, अभी हम स्टार्ट करेंगे सीपीयू से। सीपीयू जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने कॉर्नर मैच करके, ट्रायंगल मैच करके लगा दिया है पूरा। और अभी हम इसका लॉक लगाएंगे, और ये थोड़ा सा फोर्स लगाना पड़ेगा, लेकिन ये लग गया, ओके। तो अभी हम अपनी रैम्स लगाते हैं। ये 1 GB की 2 स्टिक्स मैंने सेलेक्ट किए हैं। ये एक नॉर्मल से भी नॉर्मल पीसी है, सो प्लीज़ आप इसके कॉन्फ़िगरेशन को इग्नोर करें। दिस इज़ ओनली जस्ट फॉर लर्निंग पर्पस, और कोई मतलब नहीं है। मतलब चलता है ये पीसी ऑब्वियसली, लेकिन ये सिर्फ सीखने के लिए है। कुछ बड़ा करने से पहले कुछ छोटा करके बार बार प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए ना, तो इसलिए। तो ये अब दोनों ये होल मैच करके नॉच, मैं इसको मतलब गलत तरीके से आप लगाओगे तो ये बैठेगा ही नहीं अपने स्लॉट में। और कोशिश करो आप, अगर 4 स्लॉट वाला मदरबोर्ड है आपके पास, तो आप 1 और 3rd में लगाओ, या फिर मतलब एक साथ मत लगाना एक चैनल में। ऐसा मैंने भी सीखा है। ड्यूल चैनल रैम मतलब अच्छी होती है 1 सिंगल चैनल रैम से। तो अगर आपके पास 2 स्टिक्स हैं तो आप अलग अलग स्लॉट में लगा सकते हो, जैसे कि फर्स्ट वाली फर्स्ट में और सेकंड वाली 3rd में। अभी हम मदरबोर्ड को अपने केस में सेट करते हैं। कुछ नहीं करना है, आईओ शील्ड के साथ सेट करना है मदरबोर्ड के, और अपने आप ही सेटल हो जाएगा। उसके बाद हमें स्क्रूज़ लगाने, और एक बार प्रॉपर देखने के बाद कि मदरबोर्ड अपनी जगह सेट हो गया है, तो उसके बाद हम अपनी वायरिंग करेंगे। स्क्रूज़ भी हमें ज़्यादा नहीं, एक एक कॉर्नर पे एक लगा देना है, बस सेंटर में होता है एक वो लगा देना है। अच्छे से टाइट करने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा, थोड़ा ही फोर्स लगाना होता है स्क्रूज़ को टाइट करने में, अदरवाइज़ बहुत आसानी से टूट जाता है मदरबोर्ड। डक्टाइल मटेरियल है एक। तो इसके बाद हम 3rd स्क्रू लगा लेते हैं। अभी 4th स्क्रू लगा लेते हैं। ये एक सेंटर का स्क्रू है, वो लगा लेते हैं। तो अभी हमारा मदरबोर्ड फुली सेट हो चुका है केस के अंदर। अभी हम अपने इंस्ट्रूमेंट्स बाकी जो रहते हैं वो लगाएंगे। वैसे तो
सीपीयू का कूलिंग फ़ैन बहुत पहले लगा लेना चाहिए। इवन मदरबोर्ड केस में सेट करने से भी पहले सीपीयू फ़ैन लगा लेना चाहिए, लेकिन ये थोड़ा अलग टाइप का है, इसे लगाते टाइम थोड़ा ज़ोर लगेगा मदरबोर्ड पे, तो इसलिए हम इसको केस में लगाने के बाद उसके बाद लगाएंगे। तो हमने अभी सीपीयू फ़ैन का ब्रैकेट लगा लिया है। ये फ़ैन की हीट सिंक है। इस पे प्री अप्लाइड थर्मल पेस्ट आता है प्रोसेसर के साथ, और प्रोसेसर मैं आपको बताना भूल गया, ये सेलेरॉन प्रोसेसर है इंटेल का जो हम यूज़ कर रहे हैं, उसके साथ में ही ये आता है इसका कूलिंग फ़ैन स्टॉक वाला, वही हम यूज़ करेंगे। तो ये आसानी से अपनी जगह पे सेटल हो गया है फ़ैन। अब इसके नट और स्क्रूज वगैरह कस लेंगे। अभी हम अपनी SMPS लगाएंगे, जहाँ से सारी पावर आएगी इस पूरे पीसी को। ये एक अच्छी क्वालिटी की डेल की SMPS है। पावर सप्लाई का अच्छी क्वालिटी का होना पीसी बिल्ड के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके सारे कंपोनेंट तभी सेफ रहेंगे, क्योंकि एक प्लेन सिंपल करंट पावर सप्लाई आपकी तभी पहुंचा पाती है जब वो एक अच्छे कंपोनेंट और अच्छी क्वालिटी के सामान के साथ आती हो। तो इस बिल्ड के लिए हमारी ये 300 वोट की SMPS मोर देन सफिशिएंट है। अभी हम CPU फैंस हेडर वगैरह लगा लेते हैं। इस पावर सप्लाई को सेट करने के लिए आपको 4 स्क्रूज दिए गए हैं बैकग्राउंड में, उनको लगा लेते हैं हम। तो अभी हम ये सबसे मेन पावर सॉकेट है जो मदरबोर्ड में जाता है, 24 पिन सॉकेट होता है, ये सबसे बड़ा यही होता है इसमें। तो ये लगाएंगे हम पावर देने के लिए।
और उससे पहले इसके ऊपर से जाने वाली ये वायर है, तो हम इसको लगा लेते हैं। ये जो CPU फैन से लेके हमारे मदरबोर्ड तक आ रही है। इसके बहुत छोटे छोटे पिंस हैं, बहुत मुश्किल से बैठेगी अपनी जगह पे। मेरे ख्याल से ओल्ड पीसी को बिल्ड करना ज़्यादा ही मुश्किल हो रखा है मेरे लिए। ये कहाँ जाएगी? अच्छा, यहाँ पे। अपने पिन सॉकेट में बैठ क्यों नहीं रहे हैं? सो फाइनली ये छोटे वाली पिन लग गई है। अभी हम 24 पिन सॉकेट लगाएंगे। ये ओल्ड पीसी हो, मतलब यूज्ड वाला हो, तो आसानी से लग जाएगी क्योंकि पहले भी लगी हुई है। लेकिन न्यू वाले में तो बहुत ताकत लगानी पड़ जाती है भाई, पूछो मत। मतलब मैंने असेंबल नहीं किया है अभी तक नया वाला, लेकिन मैंने देखा है वीडियोस में। सही में अभी पुराने वाले पे प्रैक्टिस करने से अभी क्या पता चलेगा? सब कुछ मतलब सारी डिटेल से नहीं पता लग सकती ना, लेकिन फिर भी हम जितना हो सकता है सीखेंगे। अभी हम दूसरी मेन पावर की केबल लगा लेते हैं ये, और अभी हम हार्ड डिस्क लगा लेते हैं अपनी। इसके लॉक में इसको फिट बैठाना पड़ेगा और इसको फैन को मदरबोर्ड में लगाना पड़ेगा। तो अभी हम इसको सेट कर लेते हैं पहले लॉक में। ये 2 पिन है, ये भी जाएंगी इसमें। ये पिन एक बार सेट हो जाने पे आसानी से बाहर नहीं निकलती, इसलिए हमें इन दोनों को अच्छे से सेट करना पड़ेगा। उसके बाद हम इसके फ़ैन का हेडर लगा लेते हैं। मदरबोर्ड में आपको इजीली मिल जाएगा। तो इसको लॉक में बिठाने के बाद इसे प्रेस कर देना है, और साटा और ये लगाने के बाद हम इसको पूरी तरह लगाएंगे, वरना ड्राइव चलेगी ही नहीं, बायोस ही नहीं आएगा। अभी हम ड्राइव को पावर देने के लिए केबल लगाएंगे। तो अप्रोक्सीमेटली हमारा सारा मेन वर्क हो चुका है। इसे हम यहीं मैनेज कर देंगे, केबल को टाई वगैरह लगा देंगे। हमारा नीट एंड क्लीन पीसी बिल्ड हो चुका है। सो अभी हमारे पीसी में बायोस आ गया है, यानी कि हमने सक्सेसफुली पीसी बिल्ड कर लिया है बिना किसी गड़बड़ के साथ। पर अभी भी मुझे कुछ
गड़बड़ लग रही है, जैसे कोई वायर मैं अटैच करना भूल गया हूँ, क्योंकि ये बायोस के बाद ये ऑप्शन खुद ही खुल गया है। मुझे लगता है ड्राइव की कोई वायर रह गई है या फिर गलत लग गई है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ और दोबारा। एक सेकंड। ओके, ड्राइव ही कनेक्ट नहीं हुई है अभी प्रॉपर। मुझे ठीक, हाँ ड्राइव कनेक्ट नहीं हुई है अभी, ठीक करना पड़ेगा। तो मैं अभी वापस आता हूँ दोस्तों। सो गाइस, हमने फाइनली प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लिया है और अब हम बूट कर रहे हैं विंडोज़ को दोबारा। वो मैंने ड्राइव की केबल, साटा की केबल अलग मिक्स कर दी थी, दोनों को अलग जगह पे लगा दिया था, इसलिए ड्राइव फाइंड ही नहीं कर रहा था कंप्यूटर। ड्राइव नॉट फाउंड। सो अभी सक्सेसफुली पीसी स्टार्टअप हो गया है। सो दैट्स इट इन दिस वीडियो गाइस। अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगी हो आप डिसलाइक भी कर सकते हो, और लेकिन प्लीज़ आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी है वीडियो लाइक करके जाना। सीखने की कोशिश की है थोड़ी बहुत असेंबलिंग, बाकी जो कमी रह गई अगली वीडियो में पूरी कर देंगे। So thanks again for watching this video. Please do like this video and subscribe my channel for more tech videos. See you guys in next video soon.